हेलो एवरीवन। सऊदी अरेबिया का एक शटडाउन वीज़ा आया है 6 महीने से 1 साल का, जिसमें हाउस कीपिंग सुपरवाइज़र, MEP सुपरवाइज़र, हेवी AC टेक्नीशियन, मैकेनिकल टेक्नीशियन, प्लम्बर, इलेक्ट्रिशियन और क्लीनर के काम में कुछ लेबर चाहिए। सैलरी बहुत ही स्टैंडर्ड लेवल का है, देख लीजिएगा। और उसके साथ रहना खाना कंपनी की तरफ से फ्री है। अगर आप में से कोई इंटरेस्ट हो तो कांटेक्ट कीजिएगा। कॉन्टैक्ट डिटेल्स डिस्क्रिप्शन में है। थैंक यू।